वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज हम सब सीखेंगे डल में कैसे साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व करें। कभी कभी क्या होता है, ये साउंड को इंक्रीज़ करेंगे लेकिन फिर भी सॉल्यूशन नहीं मिलता है। इंक्रीज़ और डिक्रीज़ करने पे सॉल्यूशन नहीं मिलता। तो क्या करेंगे उसके लिए? सिंपल वे है, माई पीसी में जा कर के, मैनेज में जा कर के, सिंपली डिवाइस मैनेजर में जा कर के ये जो साउंड वीडियो दिख रहा है इस पर क्लिक करना है और इस दोनों को अनइंस्टॉल करके कंप्यूटर को रीस्टार्ट कर देना है। इस दोनों को अनइंस्टॉल करके सिंपली कंप्यूटर को रिस्टार्ट कर देना है, तो फिर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा।